Hello, my dear friends and students. This is a video related about pharmacology and toxicology subject. In that, we will discuss about the practical of pharmacology and toxicology, which is helpful for D-Pharma second year. So here is that experiment number 20. Title is that effect of convulsions and anticonvulsions on mice. जहाँ जो भी convulsion होता है या anticonvulsion use करते हैं, तो उसे mice के ऊपर क्या effect होता है, हम इस video से देखेंगे. This is a video related about experiment number 20 on subject pharmacology and toxicology, which will help for second year students. M is that effect of convulsions and anticonvulsions in mice. जहाँ हमें effect देखना है कि convulsions जो होता है mice में उसपे anticonvulsion कैसे काम करते हैं, right? Convulsion, so we are artificially produce the convulsions in animal, and then we will giving administrate the anticonvulsion for stopping the convulsions, right? So we will observe with the help of this video. So what are the objectives of this experiment? To understand the terms epilepsy and convulsions or seizures, to know the classification of seizure and its behavior manifestation, to know that electroencephalogram means EEG is employed to the detect neuronal excitability, then to understand that epileptic seizure can be evoked in the normal brain by kindling, that is by electric shock or chemical convulsions, to know that anticonvulsions are employed in the treatment of epilepsy. So these are the objectives. So we will prove that these objectives with the help of this experiment. So requirement is that animal albino mice, requirements like syringe and needle, cotton weighing balance, drugs strychnine sulfate 4 mg per as per IP solution, then diazepam 2 to 4 mg IP solution. Now theory behind experiment. Now first of all, what is epilepsy? Yani convulsion kya hai? Wo hame pata hona chahiye. So what is epilepsy? Epilepsy is the group of CNS disorder. It is a group of CNS disorder characterized by brief episodes of seizures. Brief episodes of seizure. So what is seizure? Seizures are also referred as convulsion. Seizure ko hum convulsion bhi kehte hain, right? So epilepsy ka kise kaha jata hai ki jo bhi CNS ke group of disorder jo hain, राइट right, तो उसे कहा जाता है, राइट. सो कन्वर्जेंस आर द पैरोक्सिमल एपिसोड्स ऑफ स्पॉन्टेनियस अनकंट्रोल न्यूरोनल डिस्चार्ज एंड आर कैरेक्टर बाय टोनिक बॉडी मूवमेंट और डिस्टर्बेंसेस इन कॉन्शियसनेस अलॉन्ग विद द चेंज इन मोटर सेंसरी एंड बिहेवियर एक्टिविटी. जो आप देख सकते हैं इस डायग्राम में कि एक इंडिविजुअल दिखाई दिया है, तो टोनिक प्लाज्म जो भी है, एक्शन जो है बॉडी की, तो वो जो है उसमें स्पाज्म आता है कुछ हिस्से में बॉडी के, या कन्वर्जन प्रोड्यूस होता है अनकॉन्शियस जो भी है, राइट, कॉन्शियसनेस डिस्टर्ब होता है, राइट. सो बॉडी मूवमेंट है तो वो कुछ डिफरेंट तरह की होती है, राइट, बिकॉज इट्स सडनली और स्पॉन्टेनियसली कंट्रोल जो है बॉडी का जो मूवमेंट है तो वो लॉस होता है, राइट, ड्यू टू इम्पेयरमेंट ऑफ फंक्शन ऑफ CNS सेंट्रल नर्वस सिस्टम के जो भी फंक्शन है वो डिस्टर्ब होता है. इसकी वजह से मूवमेंट जो है वो बॉडी मूवमेंट वो टोनिक और चेंज होती है. वैसे ही मोटर और सेंसरी जो न्यूरॉन है उसका कोऑर्डिनेशन वो जो है वो डिस्टर्ब हो जाता है, राइट. सो बिहेवियरल एक्टिविटी चेंज हो जाती है. सो दिस इज कॉल्ड एज अ एपिलेप्सी. So epilepsy are classified on the basis of nature and pattern of abnormal activity and abnormal neurotransmission. जहाँ abnormal activity and abnormal जो neurotransmission है तो उसकी वजह से बराबर है. जो भी neurotransmission अगर abnormal होता है तो body की movement ना हो नहीं पाती है, right? Generalized epilepsy, it is characterized by widespread involvement of brain, bilateral motor manifestation and impair the consciousness. आप यहाँ पे डायग्राम के इसे देख सकते हैं कि जो भी पार्ट है ब्रेन का तो कौन सा अफेक्ट हो रहा है, राइट. वहाँ पे जो भी इम्पल्स है वो जनरेट नहीं होते, इम्पेयरमेंट ऑफ द फंक्शनिंग ऑफ ब्रेन. तो इट इज वाइड स्प्रेड ब्रेन में bilaterally, यानी कि दोनों भी जो राइट एंड लेफ्ट पार्ट जो है ब्रेन का, राइट, हेमिस्फेयर, तो उसमें वो स्प्रेड होता है. पार्शियल एपिलेप्सी, दिस इज एबनॉर्मल न्यूरोनल डिस्चार्ज इन लिमिटेड टू द सर्टन एरियाज ऑफ ब्रेन. सो आप देख सकते हैं कि रेड जो एरिया शो किया है ब्रेन में, तो उस जगह पार्शियल मीन्स कुछ हिस्सों में ही, ब्रेन के कुछ पार्ट में ही
इम्पेयरमेंट होता है, न्यूरोनल डिस्चार्ज होता है, राइट, सो विदाउट लॉस ऑफ कॉन्शियसनेस. सो जनरलाइज्ड एपिलेप्सी इज फर्दर क्लासिफाइड इन ग्रैंड मल एपिलेप्सी, पेटेटमल काइनेटिक माइक्लोनिक सीजर एंड इन्फेंटाइल स्पाज़म. और पार्शियल एपिलेप्सी जो है इट इज फर्दर क्लासिफाइड इनटू सिंपल पार्शियल सीजर एंड कॉम्प्लेक्स पार्शियल सीजर. सो दिस आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ एपिलेप्सी, जनरलाइज एपिलेप्सी और पार्शियल एपिलेप्सी, राइट. मैं फिर से एक बार आपको डिटेक्ट करता हूँ कि जनरलाइज एपिलेप्सी है जो ऑल ओवर द ब्रेन जो एरिया है बहुत कवर करता है, बायलैटरली वो कवर करता है, न्यूरोनल डिस्चार्ज होता है, और पार्शियल एपिलेप्सी कुछ हिस्सा ही. विल डिस्कस नेक्स्ट थ्योरी रिलेटिंग अबाउट दिस एक्सपेरिमेंट. सो किस तरह से हम कन्वर्जन जो है आर्टिफिशियल कन्वर्जन प्रोड्यूस करेंगे एनिमल में, और उसके बाद एंटी कन्वर्जन ड्रग कैसे देंगे, तो वो हम इस तरह से ऑन द बेस ऑफ दिस थ्योरी हम देख सकते हैं. सो द इलेक्ट्रिक शॉक इंड्यूस कन्वर्जन्स, जो भी इलेक्ट्रिक शॉक है वो कन्वर्जन प्रोड्यूस करते हैं एनिमल में, राइट, रिप्रेजेंट द ग्रैंडमल एपिलेप्सी. एंड केमिकल इंड्यूस कन्वर्जन विथ स्ट्रेचनिन रिप्रेजेंट द पेटेटमल एपिलेप्सी. जी हाँ, जो भी इलेक्ट्रिकल शॉक देख के जो कन्वर्जन प्रोड्यूस होता है एनिमल में उसे ग्रैंडमल एपिलेप्सी कहा जाता है, और जो केमिकल प्रोड्यूस कन्वर्जन है लाइक स्ट्रेचनिन सल्फेट, तो स्ट्रेचनिन देख के पेटेटमल एपिलेप्सी कहा जाता है. केमिकल इंड्यूस कन्वर्जन आर कैरेक्टराइज्ड बाय ट्रिमर्स, ट्रिमर्स आते हैं, हाइपर एक्साइटेबिलिटी होती है, क्लोनिक फेज होता है फॉलोड बाय द टोनिक फेज, राइट, एंड डीप एब्डोमिनल रेस्पिरेशन इज सीन. जी हाँ, जो भी केमिकल इंड्यूस कन्वर्जन होता है उसमें ये कुछ तरह के सिम्टम्स दिखते हैं, लाइक ट्रिमर्स, हाइपर एक्साइटेबिलिटी, क्लोनिक फेज, टोनिक फेज एंड डीप एब्डोमिनल रेस्पिरेशन इज सीन. सो दिस एपिसोड ऑफ कन्वर्जन रिजल्ट्स फ्रॉम द आइदर द डिक्रीज इन कॉन्सेंट्रेशन ऑफ गाबा और ग्लाइसिन और एन इंक्रीज इन कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एसिटिलकोलीन और ग्लूटामिक एसिड. सो आप ये जो एपिसोड होता है कन्वर्जन का, इट मे बी रिजल्ट ड्यू टू डिक्रीज इन कॉन्सेंट्रेशन ऑफ गाबा, राइट, गामा अमाइनोब्यूटरिक एसिड और ग्लाइसिन का अगर जो भी कॉन्सेंट्रेशन है बॉडी में वो डिक्रीज हो जाए तब कन्वर्जन प्रोड्यूस होते हैं, या इंक्रीज इन कॉन्सेंट्रेशन ऑफ एसिटिलकोलीन एंड ग्लूटामिक एसिड, या एसिटिलकोलीन और ग्लूटामिक एसिड का कॉन्सेंट्रेशन बढ़ जाए बॉडी में तब जाके वो एपिसोड ऑफ कन्वर्जन्स होते हैं, राइट. सो स्ट्रेचनिन अ सीएनएस स्टिमुलेंट, जो भी स्ट्रेचनिन है वो सीएनएस स्टिमुलेंट है, इट इनिबिट द ग्लाइसिन एंड इंड्यूस द कन्वर्जन इन एनिमल. जी हाँ, वो ग्लाइसिन को क्या करता है, इनिबिट करता है. सो ऑब्वियसली अगर ग्लूटा जो भी ग्लाइसिन है वो एज अ उसका कॉन्सेंट्रेशन डिक्रीज होता है तो तब जाके कन्वर्जन प्रोड्यूस होते है. तो इस तरह से हम क्या करेंगे कि स्ट्रेचनिन देने के बाद स्ट्रेचनिन क्या करेगा, राइट, सो स्ट्रेचनिन इज द सीएनएस स्टिमुलेंट, राइट, सो इनिबिट द ग्लाइसिन एंड इंड्यूस द कन्वर्जन. और स्ट्रेचनिन क्या करेगा कि ग्लाइसिन को इनिबिट कर देगा, राइट, इनिबिट करेंगे यानी कि उसका कॉन्सेंट्रेशन जो है बॉडी में का उसको कम कर देगा, राइट. सो विद द हेल्प ऑफ दिस स्ट्रेचनिन वी कैन इंड्यूस द कन्वर्जन्स इन एनिमल. नाउ एंटी कन्वर्जन लाइक डायजेपम एक्ट्स एज अ एगोनिस्ट ऑफ गाबा and inhibit the spread of abnormal transmission in brain. जहाँ anticonvulsion जो drug है diazepam वो GABA पे act होता है, right? So GABA पे act होने के बाद it inhibit the spread of abnormal transmission in brain. जो भी abnormal transmission हो रहा है brain में उसको stop करता है, right? जो भी convulsion produce हो रहा है तो उसे वो stop करता है, right? So इस तरह से हम जो भी एंटी कन्वर्जन ड्रग है डायजेपम तो उससे हम वो जो कन्वर्जन है वो स्टॉप कर सकते हैं, राइट. सो इस तरह से हमें देखना है कि स्ट्रेचनिन देख के कन्वर्जन प्रोड्यूस करना है और एंटी कन्वर्जन डायजेपम देख के उसे उस कन्वर्जन को कम करना है. तो विद द हेल्प ऑफ एक्सपेरिमेंटल एनिमल मॉडल वी कैन चेक दिस एक्टिविटी कन्वर्जन एंड एंटी कन्वर्जन ड्रग्स. नाउ वी विल ऑब्जर्व विद द हेल्प ऑफ दिस वीडियो एक्सपेरिमेंट, इस एनिमल के वीडियो जो भी डेमोन्स्ट्रेशन है तो उससे हम देखेंगे कि कैसे कन्वर्जन प्रोड्यूस होता है और एंटी कन्वर्जन देने के बाद वो कन्वर्जन कैसे रिलीफ होता है. तो आप देख सकते हैं उस माइस को हम मॉनिटरिंग कर रहे हैं, राइट. सो वी आर टेकिंग द माइस, राइट, एंड वी विल प्रोड्यूस द कन्वर्जन इन दिस माइस. सो वी विल एडमिनिस्ट्रेट द स्ट्रेचनिन
राइट, स्ट्रेचनिन हम देंगे उसे और उस कन्वर्जन प्रोड्यूस करेंगे राइट। सो स्ट्रेचनिन देने के बाद उसमें कन्वर्जन प्रोड्यूस होगा राइट। सो नाउ वी विल ऑब्जर्व दिस एनिमल, आप देख सकते हैं कि उसमें कुछ टोनिक स्पाजम राइट, इम्पेयरमेंट ऑफ ब्रेन फंक्शनिंग के वजह से जो भी, जैसे जैसे वो कन्वर्जन प्रोड्यूस होगा, वाइड स्प्रेड होगा ब्रेन में, तो आप देख सकते हैं यहाँ पे राइट। सो जर्किंग ऑफ बॉडी राइट, सो बॉडी जो है जर्किंग होती है राइट। सो देख सकते हैं स्ट्रेचनिंग से उसे कन्वर्जन प्रोड्यूस हुए थे। नाउ वी विल गिविंग द एंटी कन्वर्जन ड्रग लाइक डायजेपाम राइट। डायजेपाम देने के बाद वो कन्वर्जन दूर हो जाएंगे राइट, इट विल बिहेव एज अ नॉर्मल बिहेवियर राइट। नॉर्मल वो जो भी एक्टिविटी वो उसकी शो होगी आफ्टर वी आर गिविंग द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ द एंटी कन्वर्जन ड्रग लाइक डायजेपाम। सो डायजेपाम देने के बाद उसकी जो एक्टिविटी वो नॉर्मल हो जाएगी राइट। नाउ यू विल ऑब्जर्व दैट दिस एनिमल ना किसी प्रकार का कन्वर्जन प्रोड्यूस हो रहा है अभी राइट, वो कन्वर्जन दूर हो गया है विद द हेल्प ऑफ दिस एंटी कन्वर्जन ड्रग डायजेपाम। सो इट इज नॉर्मल एक्टिविटी, इट शो द नॉर्मल एक्टिविटी। सो इफेक्ट ऑफ कन्वर्जन एंड एंटी कन्वर्जन इन माइस, क्लिनिकली डायजेपाम इज यूजफुल इन डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ एपिलेप्टिक सीजर एंड ऑल्सो एज अ ड्रग ऑफ चॉइस इन स्टेटस एपिलेप्टिकस। आप देख सकते हैं कि डायजेपाम इट इज वेरी यूजफुल इन एपिलेप्सी राइट, एपिलेप्सी में वो डिफरेंट जो एपिलेप्सी उसमें यूज होता है। इट इज ऑल्सो ड्रग चॉइस फॉर स्टेटस एपिलेप्टिकस। स्टेटस एपिलेप्टिकस में कैसे कि वाइड स्प्रेड होता है कन्वर्जेंस राइट, तो ब्रेन में ड्यू टू न्यूरोनल डिस्चार्ज होने के बाद इट मोस्टली बायलेटरली अफेक्ट करता है राइट। सो इट इज यूजफुल इन स्टेटस एपिलेप्टिकस। नाउ यू विल ऑब्जर्व दिस टेबल, स्ट्रेचनिन ऑनसेट ऑफ टाइम 50 सेकेंड एंड नेचर ऑफ कन्वर्जन लाइक स्टार्बर्स टेल। स्टार्बर्स टेल मीन्स उसकी जो टेल जो है तो वो एस शेप की होती है राइट, उसकी टेल जो है एस शेप की हो जाती है, उसे स्टार्बर्स टेल कहते हैं। जर्की मूवमेंट या कि जो भी इरेगुलर मूवमेंट होती है राइट। सो क्लोनिक कन्वर्जेंस एंडेड आफ्टर 3 मिनट्स राइट। देन अगर डायजेपाम प्लस स्ट्रेचनिन दिया जाए तो उसका ऑनसेट टाइम 80 होता है, नो स्टॉपर्स टेल, माइनर बॉडी मूवमेंट्स, माइनर क्लोनिक एंड कन्वर्जेंस। सो नो डेथ ऑफ एनिमल प्रोटेक्टेड फ्रॉम कन्वर्जन एंड ड्यूरेशन ऑफ कन्वर्जन इज लेस एंड इंडक्शन इन द टाइम ऑफ एक्सटेंसर फेज ऑफ कन्वर्जन। सो आप देख सकते हैं विद द हेल्प ऑफ दिस डायग्राम की स्ट्रेचनिन से आपने कन्वर्जन प्रोड्यूस किया, फिर डायजेपाम दिया, फिर उसके साथ साइड बाय साइड स्ट्रेचनिन भी दे दिया राइट। सो स्टॉबर्स टेल नहीं दिखाई देंगी राइट, नो बॉडी मूवमेंट भी माइनर हो जाएंगी राइट। सो व्हाट वी लर्न, कन्वर्जन इंड्यूस बाय केमिकल एजेंट प्रोड्यूस द क्लोनिक टाइप ऑफ कॉन्ट्रैक्शन कैरेक्टराइज बाय द जर्किंग ऑफ हेड एंड बॉडी एंड स्टॉबर्स टेल। एंटी कन्वर्जन एक्टिविटी ऑफ ए ड्रग अंडर द टेस्ट इज कंप्लीट प्रोटेक्शन फ्रॉम कन्वर्जन। थैंक यू वन एंड ऑल फॉर इंस्पायरिंग मी फॉर मेकिंग दिस वीडियो।